तो गाइस आप देख सकते हैं ये ऑनलाइन कीबोर्ड आया है K500 USB कीबोर्ड, जिसका दाम बस 350 रुपये है। बहुत सस्ता पड़ गया मुझे फ़्लिपकार्ट पे। तो आज अनबॉक्सिंग कर लेते हैं इसका, देखते हैं कैसा है क्या है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले फाड़ लेते हैं इसका पन्नी। तो इधर है, निकालते हैं इसे। इसके साथ एक माउस भी आया है फ्री में, तो माउस भी देखते हैं कैसा है क्या है। बाकी ऊपर से तो ऐसा दिख रहा है। और इसका क्या है, ये इसमें बस कुछ कुछ लिखा हुआ है, क्या क्या है, ईजी फार्म कंफर्टेबल वैसा लिखा हुआ है। बाकी अपना कीबोर्ड ये रहा। चलिए देखते हैं कैसा है ये। कीबोर्ड को खोलते हैं। ये एक पैकेजिंग में आया है। यहाँ से इसको निकालते हैं। तो ये रहा गाइस, देख सकते हो क्या अच्छा लग रहा है, ब्लैक। इसका कीज़ देखते हैं टाइप करके कैसा है, क्लिक वगैरह करके देखते हैं थोड़ा सा। जैसे ये M है, ये K है, ये L है। हाँ गाइस, टाइप करने में तो काफ़ी कंफर्टेबल फील हो रहा है। बाकी कोई भी बटन टाइप कर लो, बहुत अच्छा लग रहा है। चलो अब थोड़ा माउस देख लेते हैं। ये इधर से, हाँ